ये हमने चॉकलेट कंपाउंड लिया है और हमने एक वाइट कंपाउंड लिया है। फर्स्ट मेथड में हम इसको माइक्रोवेव में रखेंगे चॉकलेट कंपाउंड को 30 सेकेंड्स के लिए। आफ्टर 30 सेकेंड्स हम इसको चेक करेंगे। इसको आप फेंट के देखें, इसमें कोई लम्प्स नहीं होना चाहिए। अगर इसमें लम्प्स आपको लगते हैं तो इसको हम फिर से माइक्रोवेव करेंगे 10 सेकेंड्स के लिए। बीच बीच में इसका ध्यान रखें कि ये जल ना जाए। आफ्टर 30 सेकेंड्स हमने इसको बाहर निकाला है। अब हम चेक करेंगे कि इसमें कोई लम्प्स ना हो। ये हम इसको अच्छे से फेंटेंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल लम्प्स फ्री हो चुका है। ये हमारी फर्स्ट मेथड थी माइक्रोवेव में। थर्ड में हमने मिल्क कंपाउंड लिया है 1 बाउल। एक पतीला लेंगे, इसमें हम 1 ग्लास पानी डालेंगे। अब इसको गैस स्टोव पे हाई फ्लेम में रख देंगे। फ्रेंड्स, हमको इसको अच्छे से बॉईल होने देना है कि अच्छे से बॉइलिंग आने के बाद हम इसको कपड़े या किसी की मदद से मिल्क कंपाउंड इसके ऊपर रखेंगे। इसमें आप बहुत ही सावधानी से काम करिएगा। अब हम लो फ्लेम करके धीरे धीरे चम्मच की मदद से इसको चलाएंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल एकदम नरम होने लग जाएगा धीरे धीरे। इसको अच्छे से हम मेल्ट होने देंगे। फ्रेंड्स, इसको जब तक मेल्ट होने दीजिएगा जब तक ये पूरा लम्प्स फ्री ना हो जाए। देखिए, अब ये पूरा लम्प्स फ्री हो चुका है। इसका ध्यान रखिएगा आप, ये मिल्क कंपाउंड जलने की भी संभावना रहती है। अब देखिए, ये पूरा मेल्ट हो चुका है। अब हम इससे मोल्ड कर सकते हैं, इससे हम न्यू चॉकलेट्स बना सकते हैं और ये सबसे इजी मेथड है घर में करने की।